अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं हूं शफीक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेडिसिन इन्फॉर्मेशन उर्दू। वीवर्स, आज मैं आपको रोंडेक्स सी सिरप के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। और रोंडेक्स सी एबट फार्मा की प्रोडक्ट है। 120 ml की पैकिंग में ये मार्केट में दस्तयाब है। रोंडेक्स सी बुनियादी तौर पर एक एंटी कॉफ सिरप है, यानी खांसी के ख़िलाफ़ मौसर है। इसमें मौजूद कंपोजिशन डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन, ये एक एंटी कॉफ सॉल्ट है। ये खांसी को दबा देता है, यानी एंटीट्यूसिव खासियत रखता है। इसमें मौजूद कार्बिनोक्सामिन मेलिएट एंटी एलर्जी खासियत रखता है। ये नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह के ख़िलाफ़ मौसर है। कार्बिनोक्सामिन नज़ला ज़ुकाम और खांसी वगैरह के ख़िलाफ़ मौसर है। सोडोएफेड्रिन ये नाक की बंदिश, नाक की सोजिश यानी साइनोसाइटिस के ख़िलाफ़ मौसर है। इसके अलावा छींकों का आना, नाक से पानी का बहना, आँखों से पानी बहना ऐसी अलामात में भी ये बहुत ज़बरदस्त है। इसमें मौजूद गो आइफिनासिन बलगमी खांसी, म्यूकस कफ यानी बलगम वाली खांसी, छाती की जकड़न में मौसर है। इसके अलावा सांस की नालियों से बलगम को खारिज करने के लिए गुआइफिनासिन इस्तेमाल किया जाता है। हाँ, बातें रोंडेक्स सी के मज़ीद इस्तेमालात क्या हैं, तो उसमें यह है कि ये बलगमी खांसी, इसके अलावा नज़ला ज़ुकाम, सीने की जकड़न, साइनोसाइटिस, एलर्जी कंडीशंस, सांस की बंदिश, इसके अलावा सांस की नालियों में बलगम की मौजूदगी, नमूनिया या दमा के बायस खांसी, पोलन एलर्जी या मौसमी एलर्जी के बायस खांसी में मौसर है। मिकदार खुराक यह है कि 6 से 12 साल में एक चाय का चम्मच दिन में 3 बार इस्तेमाल करवाया जा सकता है, और 12 साल से ज़ायद या बड़े लोगों में 2 चाय के चम्मच दिन में 3 बार दिए जा सकते हैं। मौज़र असरात में सर दर्द हो सकता है, इसके अलावा चक्कर आ सकते हैं, गनुदगी हो सकती है, कुछ लोगों का मुंह या गला वगैरह खुश्क हो सकता है। जब भी ये सिरप लें तो कोई हैवी ड्राइविंग या मशीन वगैरह ना चलाएं। एहतियात के तौर पर दिल, जिगर और अमराज गुर्दा में मुब्तला अफराद को ये सिरप नहीं देनी चाहिए। वीवर, उम्मीद रखता हूँ कि रोंडेक्स सी के बारे में मेरी तरफ से दी गई इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर कर दें, और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। वीवर्स, आपके हौसला अफजाई का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।